So, well, class, in previous classes we have done few questions in which we found the expression of a quantity when we were told about the factors on which that quantity depends. That was the first application of dimensional analysis technique, right? Now today we are going to learn the second application of dimensional analysis technique, and that is, if we are given a formula and we are given unknown quantity, then we can calculate dimension of unknown quantity by using principle of homogeneity and dimensional analysis technique. So we are starting with the first question, which is very popular, very important question, and that is, refractive index mu is given as a constant A plus constant B upon lambda square. This expression tells how refractive index of a material depends upon wavelength of light. Now the question is, find dimensional formula of constant A and B. देखो ध्यान से समझेंगे, हमने एक चीज अच्छी तरह से समझ लेनी है कि सेम डायमेंशन क्वांटिटीज को आप एक दूसरे में जोड़ सकते हैं या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं. मतलब एक सेकंड में एक सेकंड को तो जोड़ सकते हैं, आप एक सेकंड में एक केजी को जोड़ नहीं सकते. अब इसका क्या मतलब हुआ, देखो ए में अगर बी अपॉन लैम्डा स्क्वायर एडेड है तो इसका मतलब हो गया कि ए और बी अपॉन लैम्डा स्क्वायर एज अ होल, इन दोनों के डाइमेंशंस सेम होने चाहिए. लेकिन सेम डायमेंशन क्वांटिटीज को जब तुम ऐड करोगे तो जो रिजल्ट आएगा उसका डायमेंशन भी तो सेम होगा, वही होगा. एक सेकंड में आपने एक सेकंड को ऐड किया तो रिजल्ट आया टू, बट द यूनिट इज सेकंड. दैट मींस व्हेन यू आर एडिंग ए एंड बी अपॉन लैम्डा स्क्वायर, दैट रिजल्ट म्यू इज हैविंग डायमेंशन सेम एज डायमेंशन ऑफ ए, same as dimension of b upon lambda square. So see, we have written here, principle of homogeneity says that dimension of mu should be equal to dimension of a should be equal to dimension of b upon lambda square as a whole. These two points give us directly the relation that dimension of a is same as dimension of mu, and since mu is speed of light in vacuum upon speed of light in medium, same quantities ratio. So we know that the mu is dimensionless quantity. Therefore, A is also dimensionless quantity. That is answer number one. Now come to this relation. Dimension of mu is equal to dimension of B upon lambda square. That means B upon lambda square together, dimension of both the quantities, dimension of this ratio should be dimension of mu, which is dimensionless. So we simply write dimension of B upon dimension of lambda square should be dimensionless. That means m to the power 0, 1, 1 means m to the power 0, l to the power 0, t to the power 0, this is dimensionless. So dimension of B is equal to lambda square ka dimension aap idhar le aoge to 1 into lambda square, that is lambda square. So dimension of B should be equal to dimension of lambda square. Therefore lambda is a length, so L 2. This is answer number 2. Clear? This was question number 4 of your exercise Newton Physics. Now come to question number 5 of same exercise. Here you are given an equation, V is A plus constant B into T plus constant C upon constant D plus T. V is velocity, T is time, and you are asked to calculate dimensions of these four quantities, right? So first you write the whole formula again and focus on that quantity which is added. T is added to D, that means D must be same as time.
So this denominator gives us directly that dimension of D must be same as dimension of time, that is T. तो एक आंसर तो हमें मिल गया. इसके बाद हमने फिर प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी लगाया दैट इफ डायमेंशन ऑफ, इसको यहां से देखो, ए का डायमेंशन बी टी एज अ होल के डायमेंशन के सेम होना चाहिए, तभी ये दोनों ऐड हो रहे हैं. ए का डायमेंशन बी टी के डायमेंशन के सेम होना चाहिए और सी अपॉन डी प्लस टी का डायमेंशन इन दोनों के डायमेंशन के सेम होना चाहिए, क्योंकि ये तीन टर्म्स आपस में ऐड हो रहे हैं. लेकिन तीन सेम डायमेंशन की क्वांटिटीज ऐड अप होकर जो क्वांटिटी बनाएंगी वो क्वांटिटी भी तो इन्हीं डायमेंशंस की होगी. इसका मतलब डायमेंशन ऑफ ए मस्ट बी सेम एज डायमेंशन ऑफ बी, डायमेंशन ऑफ बी टी मस्ट बी सेम एज डायमेंशन ऑफ बी, डायमेंशन ऑफ सी अपॉन डी प्लस टी मस्ट बी सेम एज डायमेंशन ऑफ बी. तो इस होमोजेनिटी प्रिंसिपल को हमने यहां पर देखो लिखा. और डायमेंशन ऑफ ए डायमेंशन ऑफ वी के बराबर होना चाहिए, इसलिए ए का डायमेंशन एल टी माइनस वन हो गया. फिर से इस प्रिंसिपल पर आए और अब की बार इन दोनों को इक्वेट किया, इनके डायमेंशंस को इक्वेट किया, तो बी इंटू टी का डायमेंशन वी के डायमेंशन के बराबर होना चाहिए. इसका मतलब डायमेंशन ऑफ बी एंड डायमेंशन ऑफ टी मल्टीप्लाइड ये मिलकर एल टी माइनस वन होने चाहिए. तो ऑब्वियसली डायमेंशन ऑफ बी निकालने के लिए हम टी को डिनोमिनेटर में ले जाएंगे. टी का डायमेंशन है कैपिटल टी, ये ऊपर आएगा तो एल टी माइनस टू हो गया, तो डायमेंशन ऑफ बी भी मिल गया हमको. इसके बाद इस इक्वालिटी का यूज करेंगे कि v का डायमेंशन और c अपॉन d प्लस t का डायमेंशन सेम होना चाहिए. मतलब डायमेंशन ऑफ c अपॉन डायमेंशन ऑफ d प्लस डायमेंशन ऑफ t ये मिलकर होना चाहिए एल टी माइनस वन. लेकिन d तो टाइम का डायमेंशन रखता है और इन दोनों टाइम्स को जोड़ा तो टाइम ही मिलेगा, तो डिनोमिनेटर की जगह हमने टाइम का सिंबल रिप्लेस कर दिया, क्योंकि डिनोमिनेटर का डायमेंशन एज अ होल है टाइम का डायमेंशन. अब डायमेंशन ऑफ सी अपॉन टी शुड बी इक्वल टू डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी, तो सी का डायमेंशन हो गया, इस टी को इधर लेकर आए तो टी की पावर वन और माइनस वन चले गए, तो बचा सिर्फ एल. तो सी का डायमेंशन लेंथ का डायमेंशन है, ये हमारा आंसर नंबर थ्री हो गया. क्लियर हो रही है बात? नाउ दिस इज क्वेश्चन नंबर सेवन. क्वेश्चन नंबर सेवन इज सेइंग दैट एनर्जी ई इज इक्वल टू बी माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन ए इंटू टी. एक्स इज डिस्टेंस एंड टी इज टाइम, एंड देन दे आर सेइंग ए कांस्टेंट ए इंटू कांस्टेंट बी का डायमेंशन बताओ. तो पहले हमें ए और बी का अलग अलग डायमेंशन निकालना होगा, तब हम उसको मल्टीप्लाई करके आंसर दे सकते हैं. तो फिर से हमने वो पार्ट ढूंढा जिसमें दो टर्म्स ऐड हो रहे हैं, सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं सॉरी यहाँ पर. तो एक क्वांटिटी से जो क्वांटिटी सब्ट्रैक्ट हो रही दोनों के डायमेंशन सेम होने चाहिए. आप 4 kg में से 2 kg माइनस कर सकते हो, 4 kg में से 2 seconds तो नहीं माइनस कर सकते. तो बी और एक्स स्क्वायर का डायमेंशन सेम होना चाहिए, क्योंकि इनके बीच सब्ट्रैक्शन का साइन है. तो हमने लिखा डायमेंशन ऑफ बी शुड बी सेम एज डायमेंशन ऑफ एक्स स्क्वायर. अब एक्स डिस्टेंस है तो ऑब्वियसली डायमेंशन ऑफ बी इज एल टू. ये हो गया हमारा पहला आंसर. अब बी माइनस एक्स स्क्वायर को जब ए इंटू टी से रेशियो किया गया तो रिजल्ट एनर्जी का है. इसका मतलब क्या हुआ कि डायमेंशन ऑफ बी माइनस एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाई डायमेंशन ऑफ ए इंटू डायमेंशन ऑफ टी, तो रेशियो जो है वो एनर्जी का डायमेंशन होना चाहिए. तो हमने एनर्जी का डायमेंशन एम एल टू टी माइनस टू लिख लिया. इधर जो सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं उनका डायमेंशन एल टू है, तो जब आपने लेंथ स्क्वायर से लेंथ स्क्वायर सब्ट्रैक्ट की तो रिजल्ट भी लेंथ स्क्वायर आएगा. तो हमने बी माइनस एक्स स्क्वायर यानी न्यूमरेटर को रिप्लेस कर दिया उसके डायमेंशन एल टू से. इधर डायमेंशन ऑफ ए पता करना है, डायमेंशन ऑफ टी हमको पता है कि कैपिटल टी है. तो ए के डायमेंशन को आप ए को एक साइड में ले जाओ और बाकी सब दूसरे साइड में ले आओ, तो डायमेंशन ऑफ ए
should be equal to L2 divided by this whole dimension and this dimension T. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो A का डायमेंशन आ जाएगा m माइनस 1 एंड T टू द पावर प्लस 1. तो A और B के डायमेंशन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको ये आंसर मिल जाएगा. प्रैक्टिस करोगे तो धीरे धीरे ये आपको अच्छी तरह से समझ आ जाएगा. अब ये क्वेश्चन क्योंकि बच्चों को कंफ्यूज करते हैं इसलिए एक क्वेश्चन मैंने एक्सपोनेंशियल वाला लिया है. यहाँ पर P और P नॉट कोई क्वांटिटी है, बताया नहीं है कि कौन सी क्वांटिटी है, लेकिन P टाइम के साथ इस रिलेशन से एक्सप्रेस्ड है. ठीक, क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि अल्फा कांस्टेंट है और T टाइम है तो अल्फा का डायमेंशन बताओ. तो हमें बस एक बात याद रखनी है, P और P नॉट नहीं पता कोई प्रॉब्लम नहीं, E की पावर हमेशा एक नंबर होता है यानी एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी होती है. तो आप E की पावर पर फोकस करो, अल्फा इंटू टी स्क्वायर, इसका डायमेंशन 1 होगा. यहाँ पर ये टी स्क्वायर है, ये पूरे का स्क्वायर नहीं है. ठीक है, तो अल्फा इंटू टी स्क्वायर इज 1. 1 का मतलब m की पावर 0, l की पावर 0, t की पावर 0, डायमेंशन लेस क्वांटिटी. पावर ऑफ E शुड बी डायमेंशन लेस, तो अल्फा का डायमेंशन हो जाएगा 1 अपॉन टी स्क्वायर. तभी तो इन दोनों का डायमेंशन कैंसिल होगा और जो क्वांटिटी बचेगी वो डायमेंशन लेस बचेगी. तो अल्फा का डायमेंशन हो गया 1 अपॉन टाइम का डायमेंशन का स्क्वायर, दैट इज टी टू द पावर माइनस 2. सिंपल क्वेश्चन. तो एक्सपोनेंशियल देखते ही बिल्कुल भी डरना नहीं है, बहुत सिंपल है ये.